आज मैं आप लोगों की खिदमत में गले का एक ऐसा नुस्खा शेयर करूंगा जो बहुत बड़े गायक, जो गुलूकार हैं, जो अपने गले की सफाई करते हैं, जिनको खांसी वगैरह नहीं होती, जिनकी आवाज़ साफ रहती है, वो इस्तेमाल करते हैं। और ये दो चीज़ें आपको आपके घर में ही मिल जाएंगी। सबसे पहले आपने करना क्या है, 1 टीस्पून आपने छोटी इलायची ले लेनी है और 1 टीस्पून आपने लौंग ले लेने हैं। इन दोनों को आपने तवे पर थोड़ा सा भून लेना है। उसके बाद आपने